सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल को और साथ ही दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि आपको मिलते रहे नए अपडेट्स हमारे। ये देखिए, आज हम मेंटेनेंस कर रहे हैं जीएसटी का पैनल है एड्रेसेबल टू लूप का। आज हम इसका मेंटेनेंस कर रहे हैं। देखिए, हमारा बेसमेंट टू थर्ड फ्लोर की बिल्डिंग है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, डिस्प्ले पे भी देख सकते हैं आप लोग कि फायर आया हुआ है। हम लोग टेस्टिंग कर रहे हैं थर्ड फ्लोर का, फ्लैट नंबर 11 का किचन में आया हुआ है। उसके पहले हम आप लोग को इधर दिखा रहे हैं कि देखिए, इसमें कॉमन फॉल्ट भी है। साउंडर सर्किट हमने डिसेबल कर रखा है ऑलरेडी। देखिए, यहाँ पे डिसेबल्ड है। हम लोग साउंडर सर्किट को इसलिए डिसेबल किए हैं क्योंकि इस पैनल में हमारा जो है साउंडर सर्किट को अलग से दिया गया है। लूप के साथ हमारा साउंडर नहीं है। अगर हमारा साउंडर लूप के साथ रहता तो हम यहाँ पे साउंडर को डिसेबल कर दें, लेकिन हमारा साउंडर सर्किट यहाँ पे है, कन्वेंशनल साउंडर लगा हुआ है इसमें, इसलिए हम साउंडर सर्किट को डिसेबल करते हैं। जैसा कि हम आपको अंदर भी दिखा सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि ये हमारा जो है ये लूप का केबल है, ये दोनों हमारा लूप का केबल है, और ये हमारा देखिए साउंडर का सर्किट अलग से है। तो हम वहाँ से डिसेबल भी कर सकते हैं, और अगर डिसेबल करना नहीं मालूम है तो हम यहाँ पे अपना साउंडर को यहाँ से निकाल करके भी इसका मेंटेनेंस कर सकते हैं। आप लोग वीडियो में मेरे साथ बने रहें। लास्ट में हम पैनल को पूरा नॉर्मल करके और यहाँ से साउंडर सर्किट को हम डिसेबल करना बताएंगे। तो वीडियो लास्ट तक आप लोग देखिए, फिर हम लास्ट में आपको बताएंगे पूरा पैनल नॉर्मल करके साउंडर सर्किट को हम यहाँ से डिसेबल कैसे करते हैं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये हमारा मेंटेनेंस कंप्लीट हो गया है। अभी देखिए, हमारा सिस्टम एकदम नॉर्मल हो गया है। चलिए आप लोग को हम बताते हैं कि इसका डिसेबल कैसे करते हैं। नंबर 8 पे डिसेबल इनेबल बटन है, इसको प्रेस करेंगे, फिर एंटर क्लिक करेंगे तो इधर हमारा ऑप्शन आ जाएगा। देखिए, डिसेबल डिवाइस, इनेबल डिवाइस, डिसेबल एलेबल आउटपुट। तो हम जाएंगे नंबर 3 पे। फिर यहाँ पे देखिए साउंडर सर्किट है, नंबर 1 पे जाएंगे। यहाँ पे देखिए डिसेबल और इनेबल है, फिर इसको हम एक नंबर क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक डिसेबल मोड में आ जाएगा, और यहाँ पे हमारा डिसेबल साउंडर सर्किट हो जाएगा। तो ये रहा हमारा डिसेबल साउंडर सर्किट ओनली करने के लिए, क्योंकि ये हमारा जो है साउंडर अलग से है, कन्वेंशनल लगा हुआ साउंडर सर्किट में। अगर हमारा डिसेबल साउंडर रहता तो हम साउंडर को यहाँ से डिसेबल करते हैं।